अस्सलामुअलैकुम। आज हम बात करते हैं नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और जिस्मानी कमज़ोरियों की वजह से जो लोगों को ज़्यादा रहती हैं इस जनरेशन के लोगों को। तो हम बात करते हैं एक सीनियर सिटीज़न से जो कि जिनके तजुर्बात से हम इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। और इनकी जनरेशन में ये चीज़ें कम थी, तो क्या चीज़ें इस्तेमाल किया करते थे जो इन लोगों के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव थी, जो आज तक इन लोगों को कुछ नहीं होता माशाल्लाह। ये चीज़ें नज़ला, ज़ुकाम जो आजकल की जनरेशन हम जैसी उनमें बहुत ज़्यादा ये पाई जाती हैं। आइए हम इनकी तरफ लेकर चलते हैं आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आज जो है आपको एक छोटे से टॉपिक के ऊपर बात करना चाहता हूँ कि आज की जनरेशन को ये जो छोटी छोटी बीमारियों में घिर जाते हैं, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी। हमारे जो वालिदैन थे उस वक्त हमें जो चीज़ें खिलाते थे बिल्कुल नेचुरल रेमेडीज़ थी और वो बहुत अच्छे, उससे हमें बड़ी भी इफ़ेक्टिवनेस रही। जैसे नज़ले ज़ुकाम में ये 4 मग्ज़ ले लें आप, उसमें बादाम ऐड कर लें, उनको दूध में डाल के अच्छे तरीके से पका के आप रात को वो पी के सोएं। इंशाल्लाह आपको ये नज़ले ज़ुकाम से इस्तिफ़ादा होगा। उसके अलावा ये जो खांसी और वो होती है, वो एक जो बड़ी दालचीनी की जो वो है, वो एक हफ्ते में एक तो ज़रूर खाना चाहिए। उससे आपके जो है सीने की जो भी बलगम वगैरह, उससे आपको इस्तिफ़ादा रहेगा, वो आपको बलगम वगैरह से आप बचे रहेंगे। तो इसलिए ये जो आज जो लोग मेडिसिन पे चले गए हैं और नेचुरल इन्होंने जो रेमेडीज़ छोड़ दी हैं, इसलिए ज़्यादा परेशानियां भी हो रही हैं लोगों को और लोगों के लिए इशू बन रहा है। तो इसलिए मैं लोगों से, आप लोगों से, सबसे ये इस्तदा करता हूँ कि आप जो है नेचुरल उस पर आएँ। रोज़ाना एक चुटकी जो है वो कलौंजी ले लें। कलौंजी आपको पता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो हर बीमारी की शफा है। आप एक चुटकी कलौंजी इस्तेमाल करें, वो मौत के अलावा आपकी वो हर बीमारी का इलाज कलौंजी में मौजूद है। तो ना तो आज की जनरेशन कलौंजी को इस्तेमाल करती है, ना ये 4 मग्ज़ पे जो है ना वो एतकाद रखती है। हालांकि ये बिल्कुल नेचुरल रेमेडीज़ हैं आपकी जिस्मानी हेल्थ के लिए। तो ये आपको बहुत सारे प्रॉब्लम से बचा सकते हैं। तो जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आई कि उन्होंने जब ये कलौंजी को कह दिया कि हर बीमारी का इलाज है सिवाय मौत के, तो फिर इससे बढ़ के तो हमें कुछ और चाहिए ही नहीं। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है वो 100% उसके ऊपर अमल करें। आप रोज़ाना एक चुटकी कलौंजी का यूज़ कर लें, अपनी हथेली पर रख के यूँ थोड़ी सी उठाएं, यूँ डालें, उसको थोड़ा सा यूँ करके खा लें, ऊपर से पानी पी लें, तो आपको किसी किस्म के वायरल इन्फेक्शन उन सब से आप महफूज रहेंगे। ये मेरा तो इत्काद है, क्योंकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इरशाद है वो तमाम उनसे मेडिसिन, ये आज के डॉक्टर सबसे ऊपर है। थैंक यू वेरी मच।